Assalamualaikum everyone, welcome back to this channel. So in the previous lecture we have discussed about the drugs which are obtained from the animal. Now there is another drug which is obtained from the animal, and this drug is Shellac. So Shellac is a drug, its physiological source is Lacciferous lackey. So it is obtained from a insect. The family of this insect is Lacidae. So how it is prepared? So actually the red color larva of that insect settle on the shoot of that plant. Now this insect or this larva will suck nutrients from the plant with the help of its organ which is called proboscis. After that, this insect will secrete thick fluid which envelop their own body. So let's suppose this is the shoot of that plant, and this is a kind of larva which is sitting on it. This larva will secrete some thick resinous material which will cover whole of this body over the stem. Okay, so now after that this become hard due to the continuous overlapping. So therefore after that you will cut this branch with the insect. So आप इस branch को यहाँ से tree से अलग कर लेंगे, इसको ड्राई करेंगे और इसके अंदर डिफरेंट प्रोसेसेस करेंगे और एंड में आपको एक क्रूड लेस सी मिलेगा. ठीक है, ये एक रेजिनस सब्सटेंस होता है. अब उस क्रूड लेस के साथ आपने क्या करना है वो मैं आपको बताती हूँ. सो ये अब सीड लेस क्या है और क्रूड लेस क्या है. सो सीड लेस एक ग्रैनुलर रेजिनस मटेरियल है जो कि स्टिक लेस या क्रूड लेड से मिलता है. सो स्टिक लेड और क्रूड लेड्स एक ही चीज़ है, और मैंने आपको बता दिया कि क्रूड लेड कैसे बनेगा. कि जब आप उसको ड्राई करते हैं इंसेक्ट को ब्रांच के समेत ही काट के ना, उसके बाद ड्राई करने के बाद आपको क्रूड लैक मिलता है. क्रूड लैक को स्टिक लैक भी कहते हैं, लेकिन अब हमने इसको सीड लैक बनाना है तो उसके लिए हम उसको क्या करेंगे, क्रश करेंगे, क्लीन करेंगे और वॉश करेंगे तो हमारे पास शैलेसी बन जाएगा. अब इसको कॉन्स्टिट्यूएंट देख लें तो इसके अंदर रेजिन्स है 70 से 80%, शुगर है, प्रोटीन है, वैक्स है, वोलेटाइल ऑयल्स हैं और कलरिंग मैटर्स हैं. यूज़ इसका क्या है, सस्टेन रिलीज डोजेज फॉर्म. जब हमने कोई भी ड्रग बनानी होती है जिसका हमने सस्टेन एक्शन करना होता है तब हम ये शेलेसी को ही यूज़ करते हैं ताकि सस्टेन एक्शन हो. दूसरा बात यह है कि डिफरेंट किस्म की इंक और वार्निशेस में भी यूज़ होता है, और इसके अलावा इसका यूज़ ये है कि वैक्स को स्टील करने के लिए डिफरेंट किस्म के इलेक्ट्रिकल मशीन्स के साथ भी इसका यूज़ होता है. सो ये इसके यूजेस थे और इसके बारे में फुल डिटेल जो है वो मैंने आपको बता दी है. सो यही था आज का हमारा लेक्चर. सो आई होप कि आपको लेक्चर समझ में आ गया है. मीट यू सून इन द नेक्स्ट लेक्चर. टिल अल्लाह हाफिज़.